बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अगर आप खांसी से परेशान हैं और सर्दी आ गई है जिसकी वजह से बहुत से लोग कफ एंड कोल्ड से परेशान हैं और विंटर ने आपको खांसी से बेहाल कर दिया है, चेस्ट इन्फेक्शन है, नज़ला, जुकाम, खांसी रुकने का नाम नहीं लेती, तो आज मैं आपको दो ऐसी रेमेडीज बताऊंगी जिससे आप कोल्ड एंड कफ से रिलीफ पा सकेंगे। ये रेमेडी चेस्ट इन्फेक्शन, नज़ला, जुकाम के लिए बहुत ही मुफीद है। तो चलें अपनी रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए पानी 2 ग्लास, मेथी दाना 1 टीस्पून, काली मिर्च 21 दाने, लट्ठी हाफ टी स्पून और गंदम का आटा 1 स्पून। तो कहवा बनाने के लिए सबसे पहले 2 ग्लास पानी को बर्तन में डालें और मीडियम आंच पर उबालें। फिर उसमें 1 टीस्पून मेथी दाना डालें। मेथी दाना कफ से रिलीफ के लिए बहुत ही मुफीद है। और फिर उसमें काली मिर्च के 21 दाने डालें। काली मिर्च आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है और ये एज अ एंटीबायोटिक वर्क करती है। और फिर इसमें हाफ टी स्पून मुलेठी डालें। मुलेठी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी एलर्जिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन को दूर करने में हेल्पफुल होती हैं। और लास्ट पर इसमें गंदम का आटा डालना है। 1 स्पून गंदम का आटा डालेंगे जो कि अस्थमा के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। आटे को पहले थोड़े पानी में मिक्स कर लें ताकि इसकी गुठली ना बन जाए और फिर उसे उस कहवे के अंदर डाल दें। और फिर इस कहवे को अच्छे से पकाएं और ऐसे हमारे पास बहुत ही शानदार कहवा तैयार हो जाएगा। इसको अच्छे से छान लें। आधा सुबह और आधा कप शाम को नीम गर्म करके पीना है। इसमें हस्बे जायका शहद या गुड़ डाल सकते हैं ताकि अच्छा टेस्ट आ जाए। इससे आपका कफ और कोल्ड दूर हो जाएगा और चेस्ट इन्फेक्शन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। अब मैं आपके साथ अपनी सेकंड रेमेडी को शेयर करती हूँ। इसके लिए हमें चाहिए अदरक थोड़ा सा, काली मिर्च 5 से 7 दाने, तुलसी कुछ पत्ते। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए 1 गिलास पानी। उसे अच्छे से उबालना है और फिर उसमें थोड़ा सा अदरक ऐड करना है। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं जो कि इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करती हैं। फिर उसमें 5 से 7 दाने काली मिर्च के ऐड करने हैं। काली मिर्च इम्यून सिस्टम को बूस्ट करती है और इसमें स्ट्रॉन्ग एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। देन इसमें तुलसी के कुछ पत्ते ऐड करने हैं। तुलसी एंटीबॉडीज़ की प्रोडक्शन को बूस्ट करती है और आपकी इम्यून हेल्थ को इम्प्रूव करती है और इसमें कफ रिलीविंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। इस कहवे को 10 मिनट तक पकाएं और फिर इसे दिन में 2 टाइम इस्तेमाल करें जिससे आपकी चेस्ट इन्फ्लेमेशन ख़त्म हो जाएगी और आपको खांसी ज़ुकाम से निजात मिल जाएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल सेहत पीडिया को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।